फाइनली भाई हम पहुंच चुके हैं अभी शोरूम के अंदर जाके हमने थोड़ी देर वेट करा। सामने मेरी भाभी, बुआ एंड दादी बैठी हैं। दादाजी मेरे उस साइड बैठे और मेरे साथ बैठे थे मेरे फूफा जी। मेरी बुआ भी वहाँ खड़ी हुई हैं। आज काफी ज्यादा खुशी भी हो रही है। मेरी दादी आ गई फिर से मेरे ब्लॉक में। गाड़ी लेने आए हैं। बस थोड़े डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हो जाएंगे, देन हम लेकर निकल जाएंगे उसको अपने घर पर।